बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना आज राज्य में बदल पाग काली बढ़ वर्षा दिने कि 2 दिन नुहे पूरा 7 दिन जाए वर्षार परिमाण बढ़ बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। आज उत्तर और उपकूल में हल्का बर्षिला पश्चिम झड़ प्रभाव काली बढ़ वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिमा क्रिएशंस प्रेजेंस। तबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करहाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे पानीपाग विभाग रा पूर्वानुमान सत्य होइछि पश्चिम झड़ प्रभाव में आज राज्यर अनेक स्थान में वर्षा होइछि। पश्चिम और उत्तर ओडिशा रे आज वर्षा हेबा नै आकलन कर दैथा बेले उपकूल एवं अभ्यंतरीण ओडिशार किछि स्थान में मध्य वर्षा होइछि। दुईपहरु केन्दुझर और मयूरभंज जिले में हल्का वर्षा सह किछि स्थान में घड़घड़ी देखा मिलता। अपराह्न बेलू उपकूल ओडिशा रे आकाश मेघाच्छन्न रहिबा सह ठंडा पवन बहिबार लागिथिला। परे संध्या समय कटक खोर्धा और पुरी जिले में मध्य अल्प परिमाण में वर्षा होइछि। राजधानी भुवनेश्वर में वर्षा छिट्टा पड़ी। मोट पर आज केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल कटक नयगढ़ बालेश्वर भद्रक जाजपुर खोर्धा पुरी और जगतसिंहपुर जिले में वर्षा देखा मिली। तेज आगामी 24 घंटे नुआपड़ा बरगढ़ झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ आदि जिले में वर्षा लगी रही पारे। आसंता काली ठारू राज्यर अधिकांश स्थान में वर्षा परिमाण बढ़िबो। राज्य में आसंता 7 दिन पर्यंत वर्षा लगी रहिबो। राज्यर उभान होइबो शीत वर्षा परे पुणी फेरी पारे शीत। सुंदरगढ़ केन्दुझर जाजपुर केन्द्रापड़ा भद्रक बालेश्वर मयूरभंज आदि जिले में 20 तारीख दिन एवं बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी आदि जिले में 20-21 तारीख दिन वर्षार संभावना रही आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर कहुई। तेज वज्रपात कुआपथर वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। अन्यपटे तापमात्रा कथा देखिले राज्यव्यापी विभिन्न स्थान में तापमात्रा रे वृद्धि घटी। तबे गत 24 घंटे पारालाखेमुंडी और किरेई रे 12.5 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होता बेले दारिंगबाड़ी हिलस्टेन रे 12 डिग्री और सेमिलीगुड़ा रे 11.5 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होइछे। भुवनेश्वर रे 17.4 और कटक रे 17.5 डिग्री रहितला सर्वनिम्न तापमात्रा। अधिकांश जगह तापमात्रा बर्तमान स्वाभाविकर निकटतम रही। आगामी 5 दिन में तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन संभावना नहीं बोली पानीपाग विभाग कहिछि। तेबे एतला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना जहाँकि आपण माने समस्ते जानि रखिबा निहाती दरकार थिला। आगु को अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो पुणी देखाबो आगामी को नवा वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।